हैप्पी माइंड्स में आपका स्वागत है। एक बार की बात है, गर्मियों के बाद मानसून आया। बारिश बहुत तेज हो रही थी। एक चुलबुला बंदर पेड़ पर खेल रहा था। तभी उसने देखा कि एक चिड़िया का घोंसला पानी से भीग रहा है। बंदर ने तुरंत बड़े पत्तों को तोड़कर घोंसले के ऊपर छाता बना दिया। चिड़िया और उसके बच्चे सुरक्षित हो गए। चिड़िया ने प्यार से बोला, तुम सिर्फ शरारती नहीं, दिल के अच्छे भी हो। बंदर मुस्कुराकर वापस कूद गया। उस दिन दोनों की दोस्ती हो गई। सिख, मुसीबत में किसी की मदद करना सबसे बड़ा कर्म है। दिरा हैप्पी माइंड्स फिर से आपके लिए एक नई कहानी लाएंगे। तब तक के लिए हैप्पी माइंड्स को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।